सो गाइज, आपने मेरे स्लाइम रिव्यूज़ के पिछले पार्ट तो देखे होंगे, तो अगर आपको वो पसंद आए तो उनको भी ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो फिर जैसे कि अब मैं इस स्लाइम को रिव्यूज़ दूंगी, तो फिर मैं कैटेगरीज के हिसाब से दूंगी। जैसे कि वो अभी मैंने मेगा स्ट्रेचेस ट्राई नहीं किया, तो फिर पहले मैं मेगा स्ट्रेचेस ट्राई करती हूँ, उसके बाद फिर मैं रिव्यूज़ दूंगी गाइज। तो फिर गाइज, अगर आपको मतलब कि आर्ट स्टफ से रिलेटेड, क्राफ्ट, ठीक है, किसी भी ऐसी चीज़ से रिलेटेड अगर आपको मुझसे कुछ भी पूछना तो फिर आप ज़रूर पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप मुझसे ज़रूर पूछिएगा अगर आपको कोई भी डाउट हो, तो कि मैं आपके सारे डाउट्स भी क्लियर कर दूँगी। तो आप बताइएगा, आप मुझे सजेशन दीजिएगा कि आपको आगे और कैसी कैसी वीडियोस देखनी है गाइस। तो फिर गाइस, ये वैसे तो ये इसका टेक्सचर, ये मेगा स्ट्रेची है, ये स्ट्रेच तो होता है पर इसका टेक्सचर मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया है। मतलब कि स्ट्रेच सो वेल, बट मुझे इसका टेक्सचर है ना वो थोड़ा सा ड्राई सा है, जैसे कि मैंने अपनी BFF यशिका मागो के चैनल पे किया था। सो गाइस सॉरी, वो मेरी फ्रेंड नहीं है, शी इज़ माई BFF, शी इज़ माई बेस्ट फ्रेंड फॉर एवर। So guys, it's so pretty. And guys, if you want me to do more art stuff like this and more things, fun activities like this, do comment down. So guys, also comment down कि मुझे रोज़ वीडियो बनानी चाहिए या फिर वीक का मैं कोई स्केड्यूल रखूं, तो कि मैं ना अभी तो उधर से काफ़ी कंफ्यूजन में हूँ। तो फिर आप प्लीज़ मुझे गाइड कीजिएगा। ओके गाइज, so it's so pretty, so and I love this color, you know. काश ये वेट ना होता, तो कि जब मैंने इसे स्टार्टिंग में खोला तो बिल्कुल मतलब कि it was so good, and now it is just stiff, and you can see how pretty that color is. You know, that is one of the prettiest pink I have ever seen. So in this you would have seen that it's more towards the baby pink side, but it is more towards a hot pink. So let me see if I can make bubbles with this. Make it stick, close this thing, and then no, it is not sticking to the ground. But if you want to make bubbles, you can take that cheap slimes that you get that are very sticky, so that will stick to the surface and then you can make the bubbles. So this is also suggested by my BFF. So now let's test out mega stretchy of fluorescent yellow. So बट एक चीज़ मैंने ये भी नोटिस की है कि ये बहुत ही कम क्वांटिटी देते हैं। जैसे कि इसमें आपने देखा है ये सिर्फ हाफ फिल्ड होता है, जैसे कि जौन से मैंने खोले नहीं है, तो फिर वो एक नहीं, ये वाला मैंने खोल रखा है। ओ गाइस, मैंने सारे खोल रखे हैं पर ये ऐसे आते हैं, देखिए बिल्कुल मतलब कि ये सिर्फ हाफ वे फिल्ड होते हैं। तो फिर ये थोड़ा सा मैं इसके लिए इसके रिव्यू माइनस करूँगी पॉइंट्स। सो इट्स गुड। This is super cool, so do try it out. So I will give you suggestion that you can buy this slime. So it is not it is of good quality, and if you want to make bubbles, sorry you can't make with this slime, क्योंकि ये थोड़ी सी ना क्वालिटीड है। तो फिर स्लाइम्स की ना एक वो होती है पहचान, मतलब कि आइडेंटिफिकेशन, कि अगर वो स्टिक की हो तो वो थोड़ी सी चीप होती है, अगर वो गुड क्वालिटी की होती है तो वो कभी भी स्टिकी नहीं होती। और अगर आपको बबल्स बनाने का ज़्यादा वो है क्रेज़, तो फिर आप थोड़ी सी चीप सी आती है स्लाइम्स, वो ख़रीद सकते हैं और उनसे फिर आप इजीली बबल्स बना सकते हो, क्योंकि वो फिर सरफेस पे स्टिक होके फिर वो बबल्स बना देती हैं। पर फिर उनकी ये भी होती है, वो बहुत ही जल्दी से ड्राई हो जाती है। पर ये वाली बिल्कुल भी मतलब कि ये कम से कम
5-6% ड्राई हुई होगी, मतलब कि जब मैंने बिल्कुल ही पैकेजिंग इसकी खोली थी तो जब से ये 5-6% ही हुई है। तो फिर ये बात भी मुझे इसकी बहुत अच्छी लगी। सो गाइस, अब और वैसे भी इन्होंने काफ़ी अच्छे और क्यूट से कंटेनर दिए हैं। जब ये स्लाइम जैसे कि ख़राब हो जाएगी ना तो फिर मैं इसे ना मिक्स कर लूँगी। सो देखा गाइस, इसने अपनी शेप ले ली। ये ग्रीन तो बहुत कम है, देखिए ये बस इतना सा है। ये पूरा अंदर में डालूँ ज़रा, तो ये बस इतना सा है और इतने बड़े उसमें। सो गाइस देखिए, अब ये ग्रीन काफ़ी वेट हो चुका है, तो फिर वही है, इसके थोड़ा सा मसाज करेंगे या फिर थोड़ा सा इसे सेट होने को रखेंगे तो फिर ये अपने आप ठीक हो जाता है। सो गाइस, एक बार मैं ये करती हूँ। सो गाइस, प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना, तो कि मैं यहाँ पे बहुत कुछ फन करने वाली हूँ। तो फिर आपके सपोर्ट के बिना मैं इस चैनल को ग्रो नहीं कर सकती। तो फिर गाइस, अभी का मेरा टारगेट है कि मेरे 20 सब्सक्राइबर्स हों। तो प्लीज़ गाइस, इसे हैपन होने दे, तो कि ये सिर्फ आप ही की वजह से हैपन हो सकता है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। सो गाइस, ओवरऑल मैं इसे देना चाहूँगी मार्क्स 10 आउट ऑफ, मैं इसे दूँगी 7 दूँगी। तो सबसे पहली बात 7 नहीं, मैं इसे 8.5 दूँगी। तो फिर सबसे पहली बात कि ये स्लाइम लॉन्ग लास्टिंग है, मतलब कि ये फॉरएवर तो नहीं चलता, पर फिर ये भी नहीं कि 1 वीक के अंदर ही इसकी बस लाइफ लाइन होती है, तो वैसा भी नहीं है। ठीक है गाइस, और फिर ये अफोर्डेबल है और हमें काफ़ी कुछ मिल जाता है, मतलब कि हमें 8 स्लाइम्स मिलते हैं ऑफ डिफरेंट कलर्स। एंड I love the factor that they have put such a cute, these containers which are airtight and they are recyclable plastic, so environment के लिए भी ये अच्छा है। तो फिर और इसके माइनस पॉइंट मैंने इसलिए काटे तो कि जो ग्रीन वाला है ये अनकवर्ड आया था, तो ये सबसे बड़ा मेरा, मतलब कि मेरी फ्रेंड की भी वीडियो में मैंने यही माइनस पॉइंट मेरा सबसे बड़ा था कि ये वैसा आया था। और ये अगर आप उसे देखें ना तो फिर उसमें ये लीक भी है, मतलब कि इट वॉज लीक्ड सम कलर। सो अब ये शायद ऑरेंज कलर लीक था, ठीक है, वो लीकेज भी थी उसमें। और फिर ये इसके 2 पॉइंट्स हमने इसके लिए इससे काट लिए। और तीसरे पॉइंट इसलिए तो कि इसमें बहुत ही कम वो है कैपेसिटी, और कैपेसिटी नहीं, मतलब कि ये बहुत ही कम अमाउंट देते हैं हमें, तो फिर इसलिए फिर मतलब कि थोड़ा सा खेलने में ना मज़ा भी नहीं आता। एक तो हो ना आपके पास बहुत, मतलब कि बहुत अमाउंट में हो, और एक आपके पास हो इतना सा जो आपके पाम के लिए भी छोटा है, तो फिर वो थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है। पर ओवरऑल इट्स गुड and I like it. So guys, if you enjoyed this video, please give it a big thumbs up and smash that like button. So if you want to see more fun videos like this, please subscribe to my channel and turn on notification so that you never miss my update. Bye guys.